नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे। धन्यवाद। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है। डेट आ चुकी है, पहले भी आ चुकी है और आज इन्होंने आयोग ने एक नया नोटिफिकेशन इसके रिगार्डिंग अपलोड किया गया है। चलिए पढ़ते हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन इतने दिनांक 6 मार्च 2022 में विज्ञापित कनिष्ठ सहायक जो भी था, ये परीक्षा थी। ये है लिखित प्रतियोगी परीक्षा 31 अक्टूबर 2021 को 2 पालियों में संचालित की गई। ठीक है। उसके बाद क्या था, आयोग की अधिसूचना विज्ञप्ति 1 दिनांक 11 मई 2022 के द्वारा अवगत कराया जा चुका है कि दिनांक परीक्षा 20 मई से 1 जून तक होगी। आपकी परीक्षा कब से होगी? 30 मई से 1 जून तक परीक्षा सिर्फ उनकी होगी जिनका सिलेक्शन हो चुका है। किसमें? ये आपका डाटा एंट्री वाले में, डाटा एंट्री ऑपरेटर, जो कनिष्ठ सहायक का अभी एग्ज़ाम हुआ था। कनिष्ठ सहायक उनकी परीक्षा होनी है। बाकी जिनका सिलेक्शन हो चुका है कनिष्ठ सहायक में, उन सभी की परीक्षा होनी है। कब से कब तक है? 30 मई से 1 जून तक परीक्षा है। चलिए इसमें कुछ और पढ़ते हैं, आगे पढ़ते हैं। तो इसमें कुछ चीज़ें दी गई है, जैसे इसमें लिखा गया है कि भाई हिंदी और इंग्लिश दोनों में, किसमें? हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्या है, टाइपिंग आपको करनी है। हाँ, अगर किसी को इंग्लिश में नहीं करनी है तो उसके लिए भी लिखा गया है, वो क्या करे। हाँ, ये देखिए, आप अभ्यर्थी को पहले हिंदी टंकण परीक्षा में प्रतिभाग करना होगा। हिंदी टंकण परीक्षा में अर्ह पाए जाने पर ही अभ्यर्थी अंग्रेजी टंकण में प्रतिभाग करने का अवसर मिलता है। ये उसमें लिखा है, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। जो अभ्यर्थी टंकण परीक्षा में, इसमें अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सम्मिलित नहीं होना चाहता, उन्हें आयोग द्वारा टंकण परीक्षा के लिए समय एक घोषणा पत्र का प्रारूप दिया जाएगा। मतलब कुछ घोषणा पत्र दिया जाएगा कि भाई वो इंग्लिश में नहीं करना चाहता है, जो भी है। और आप सभी के लिए मेरी शुभकामनाएं। और इसमें लास्ट ये 23/5/2022 से क्या आपके एडमिट कार्ड निकल आएंगे। एडमिट कार्ड कब से निकल आएंगे? 23/5/2022 से। ज़्यादा पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है ये। हाँ, इसमें और कुछ, सबसे पहली अच्छी बात यह है कि कीबोर्ड आप अपना लेके जा सकते हैं, लेकिन USB वाला वायरलेस कीबोर्ड आप नहीं लेके जा सकते। और उसमें हिंदी के वर्ड ना हो। मतलब कुछ लोग हिंदी उसके जो वर्ड होते हैं उसके ऊपर लिखे होते हैं, तो कीबोर्ड आपका साफ़ सुथरा होना चाहिए और आप उसको लेके जा सकते हैं। साथ ही साथ फ़ोटो युक्त पहचान पत्र, 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो साथ लेकर जाए। ठीक है। अपना प्रवेश पत्र वेबसाइट से डाउनलोड कर ले। आपको पता ही है वेबसाइट क्या है, UKSSC। 23 तारीख से आपका प्रवेश पत्र निकल जाएगा। मतलब आज मैं वीडियो बना रहा हूँ 23 को, तो आज से ही आपका प्रवेश पत्र निकल जाएगा और कल सुबह आप सभी लोग प्रवेश पत्र निकाल देना। अच्छे से तैयारी करके जाना। जिसको अगर लगता है कि कीबोर्ड में साथ लेके जाना चाहता हूँ, वो कीबोर्ड साथ लेके जाए। और सभी के लिए ऑल द बेस्ट। जितने लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, ऊपर वाले से, महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि सभी की कामनाएं पूर्ण हो जाए और सिलेक्शन हो जाए। नमस्कार।